ये हमारा ग्लोरी फुटवियर का वाइट कलर में स्कूल शूज़ है। इसका जो सोल है वो अच्छी क्वालिटी का पीवीसी का रहेगा। अपर जो है रैक्सीन का रहेगा और मशीन प्रेस्ड इसमें आईलेट रहेगा, जो कि ये मशीन प्रेस्ड होता है। और इसका जो इंसोल है वो फैब्रिकेशन लैमिनेटेड ईवा का रहेगा। डस्ट वगैरह से बचाने के लिए प्लास्टिक इसमें लगा के देंगे। हर पेयर में कैरी बैग साथ में आएगा।